हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी होम रेमेडी जिसको अपनाकर आप अपने खांसी, जुकाम और गले के खराश को दूर कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए हमें बस 2 ही इंग्रेडिएंट चाहिए। ये खुद आजमाया हुआ बहुत ही जबरदस्त घरेलू नुस्खा है, तो मैंने सोचा कि इस वीडियो को आपके साथ भी शेयर करूं, जिससे इसका लाभ आपको भी मिल सके। इस रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। आपको गले की खराश, खांसी, जुकाम में दवा लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। आप इस तरह की रेमेडी को बनाएं और अपने खांसी, जुकाम और अपने गले की खराश को दूर करें। ये मैंने अदरक का एक बड़ा टुकड़ा लिया हुआ है। इसके लिए हमें फ्रेश अदरक ही चाहिए। आप यहाँ पे पाउडर नहीं यूज कर सकते हैं। इसका हमें रस निकालना है, तो इसलिए हमें फ्रेश अदरक ही चाहिए। ये मैंने देसी शहद लिया हुआ है, ये घर पे निकाला हुआ है। आप चाहें तो मार्केट का भी शहद ले सकते हैं। अगर आपको देसी शहद मिल जाए तो और भी अच्छा है। हमें अदरक का रस चाहिए, तो अदरक को अब हम कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पीस लें और इसका रस बाद में निचोड़ लें। अदरक हमारे गले के लिए बहुत ही इफेक्टिव होता है, तो आप अदरक को भून के भी मुंह में चूस सकते हैं जब आपको खांसी हो। मेरे चैनल पे इस तरह की और भी रेमेडी आप चेक कर सकते हैं। घर की बनी हुई रेमेडी हमेशा ही बेस्ट होती है, तो आप कोशिश करें कि जब भी आपको सर्दी, जुकाम, बुखार हो, घर पे ही इस तरह की रेमेडी बना कर लें। ये मैंने सारे अदरक को कद्दूकस कर लिया है। अब हमें इसे इसका रस चाहिए, तो इसको हम निचोड़ लेंगे। आप चाहें तो इसको कपड़े में भी रखकर इसका रस निकाल सकते हैं। मैं हाथों से निचोड़ रही हूँ। ये मैंने इसका सारा रस निकाल लिया है, और जो हमारा बाकी का अदरक बचेगा उसको हम वेस्ट नहीं करेंगे, चाय में डाल देंगे। अब हम अदरक के रस को एक बाउल में निकाल लेंगे। ये 4 चम्मच अदरक का रस है। यहाँ पर आप क्वांटिटी का ध्यान रखें। जितना हमने अदरक का रस लिया है उसका हाफ हमें शहद लेना है। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच शहद। शहद को आप नाप के ही डालें, ज़्यादा न डालें। अगर आपके गले में खराश है तो आप शहद को गुनगुने पानी में डाल के पी लीजिए, खराश दूर हो जाएगी। इसमें मैंने 2 चम्मच शहद डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल सिरप की तरह ये हो जाना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, जब इस रेमेडी को आपको पीना हो तभी बनाइए, पहले से बना के ना रखें। इस रेमेडी को बनाकर फ्रिज में बिल्कुल भी ना रखें। इस रेमेडी को बनाने में सिर्फ 2 से 3 मिनट लगते हैं, तो आपको जब भी ज़रूरत हो आप फटाफट इसको बना के दे सकते हैं, बच्चों को या बड़ों को, किसी को भी ज़रूरत हो तो। ये रेमेडी इतनी आसान है कि आपको जब भी ज़रूरत हो आप आसानी से इसको बना सकते हैं। ये देखिए, अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, बिल्कुल सिरप की तरह दिखने लगा है। अगर आपके सिरप में अदरक का छिलका है तो आप चाहें तो इसको छान के भी रख सकते हैं। मैंने इसको नहीं छाना है। दोस्तों, इस रेमेडी को अगर आप सोते समय ले रहे हैं तो ये बहुत ही जल्दी काम करेगी। इस रेमेडी को लेने के बाद आप कम से कम 15 मिनट के लिए सो जाइए। उठने के बाद आप देखेंगे कि आपके गले की खराश और खांसी दोनों ठीक हो गई है। इस रेमेडी को आपको बच्चों को 1 चम्मच देना है और बड़ों को 2 चम्मच देना है, और दिन में 2 बार देना है। इस मौसम में बच्चे या बड़े किसी को भी खांसी, जुकाम बहुत ही जल्दी हो जाता है, तो इस तरह की रेमेडी बहुत ही काम करती है। मेरे घर में बच्चे या बड़े जब भी किसी को जुकाम या बुखार, खांसी होती है, मैं इस तरह की रेमेडी घर पे ही बना के देती हूँ। इस तरह की रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है और बहुत ही इफेक्टिव होता है, तो आप भी इस रेमेडी को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। इससे पहले भी हमने एक होम रेमेडी डाली थी, उसको आप लोगों ने बहुत पसंद किया। दोस्तों, आपको ये होम रेमेडी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स, फैमिली और दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे उनको भी इसका लाभ मिल सके। इसमें हम शहद डाल रहे हैं तो ये थोड़ा सा मीठा हो गया है, तो बच्चे भी बड़े आराम से इसको पी सकते हैं। कोई भी दिक्कत नहीं होगी बच्चों को पीने में। दोस्तों, आपको ये होम रेमेडी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अपने दोस्तों में इसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।